In this class we will talk about m, that which one sound does it give. So we are going to start that. m जो हमारे पास एक letter है, sound दे देता है ma का, like ma sound. Like for example man, men, moon. जो a है a sound, e है a sound, और moon है sound will be doubled, it will be a bit longer sound, moon, like that. man, men, moon. अब ये साइलेंट कब है, तो m साइलेंट नहीं है. m के बाद अगर n लगा लो तो फिर n को आप साइलेंट ही कर दोगे. लाइक फॉर एग्जांपल कॉलम n साइलेंट है, ऑटम n साइलेंट है. सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट में जो एम एन कम्बिनेशन है आपने वहां पर इसको प्रोनाउंस कर देना है. और ये जो कॉलम ऑटम यहाँ पर मैंने कह दी, तो इसमें आपने एन को साइलेंट कर देना है और एम को रहना है, क्योंकि एम के बाद अगर एन आ जाए तो फिर एन साइलेंट होगी. एंड दैट्स इट वाज